एक मीटिंग हुई दिल्ली दे विच वकीलां दी मीटिंग, ते उस दे विच बार कौंसल जो दिल्ली बार कौंसल दे चेयरमैन, दिल्ली बार कौंसल दे वाइस चेयरमैन ते नाल नाल बार कौंसल दे जो एग्जैक्टिव प्रेजिडेंट ते नाल बार कौंसल दे होर कई मैंबर ते उहदे नाल जो दिल्ली दे विच एक बार एसोसिएशन दी कोआर्डीनेशन कमेटी बनाई आ जिहदे च के जिन्नियां बार एसोसिएशन ने उह सारियां उहदियां मैंबर ने, उस दे चेयरमैन संजीव नसैर जी ਉਹ ਵੀ ਉਸ ਮੀਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਸੀ ਅਤੇ ਮੇਰੀ ਰਿਕੁਐਸਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹ ਮੀਟਿੰਗ ਬੁਲਾਈ ਗਈ ਸੀ ਅਤੇ ਕਿਸਾਨ ਜੋ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿਸਾਨ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਸਰ ਬਲਦੇਵ ਸਿੰਘ ਸਰਸਾ ਨੂੰ ਅਤੇ ਬਲਦੇਵ ਸਿੰਘ ਜੀ ਅੱਜ ਆਏ ਅਤੇ ਆ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਕੀਲਾਂ ਦੇ ਗਰੁੱਪਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜੋ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਕੀਲਾਂ ਦੇ ਗਰੁੱਪ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕਰੋ ਦੋ ਤਿੰਨ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜੋ ਉੱਥੇ ਜੋ ਮੀਟਿੰਗ ਵਿੱਚ ਹੋਈਆਂ ਜੋ ਮੈਂ ਵੀ ਕਿਹਾ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਕਿਹਾ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜੀ ਇਹ ਜੋ ਬਿੱਲ ਨੇ ਇਹ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਹੱਕ ਵਿੱਚ ਆ ਅਤੇ ਇਹ ਕਿਸਾਨ ਸਮਝਦੇ ਨਹੀਂ ਮਤਲਬ ਕਿ ਉਹ ਇਹ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਬਿਹੇਵ ਕਿ ਇਹਦਾ ਬੱਚੇ ਆ ਇਹਨਾਂ ਤਾਂ ਸਮਝ ਹੀ ਨਹੀਂ ਉਹ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਵਕੀਲ ਵਰਗੋ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਿਆਣਾ ਮੰਨੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਨਾਲੇ ਉਹ ਸੀਨੀਅਰ ਐਡਵੋਕੇਟ ਨੇ ਜੋ ਚੇਅਰਮੈਨ ਆ ਉਹ ਖੁਦ ਸੀਨੀਅਰ ਐਡਵੋਕੇਟ ਆ ਰਮੇਸ਼ ਗੁਪਤਾ ਜੀ ਤਪੜੇ ਬੜੇ ਤਕੜੇ ਵਕੀਲ ਆ ਅਤੇ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪੁਰਾਣੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਆ ਕੇ ਸੀ ਮਿੱਤਰ ਉਹ ਵੀ ਸੀਨੀਅਰ ਐਡਵੋਕੇਟ ਨੇ ਬਾਕੀ ਵੀ ਸਾਰੇ ਇਹ ਬੜੇ ਚੰਗੇ ਤਕੜੇ ਤਕੜੇ ਵਕੀਲ ਆ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਬਿੱਲ ਐਗਜ਼ਾਮਨ ਕੀਤੇ ਆ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਪਬਲਿਕ ਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਿ ਬਿੱਲ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਹੱਕ ਵਿੱਚ ਆ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਅੱਜ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹ ਬਿੱਲ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਐਗਜ਼ਾਮਨ ਕੀਤੇ ਆ ਇਹ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਹੱਕ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆ ਨਾ ਇਹ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਹੱਕ ਵਿੱਚ ਆ ਨਾ ਇਹ ਵਕੀਲਾਂ ਦੇ ਹੱਕ ਵਿੱਚ ਆ ਅਤੇ ਨਾ ਹੀ ਇਹ ਆਮ ਜਨਤਾ ਦੇ ਹੱਕ ਵਿੱਚ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਹਿਬ ਬਲਦੇਵ ਸਿੰਘ ਹੋਰਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹੀ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਡਰ ਆ ਕਿ ਹੁਣ ਇਹ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉੱਥੇ ਹਿੰਸਾ ਕਰਾਉਣਗੇ ਅਸੀਂ ਸ਼ਾਂਤਮਈ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਉੱਥੇ ਬਾਰ ਕੌਂਸਲ ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਰਮੇਸ਼ ਗੁਪਤਾ ਜੀ ਨੇ ਮੀਡੀਆ ਨੂੰ ਬਾਈਟ ਦਿੱਤੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਤੱਕ ਐਡੀ ਵੱਡੀ ਐਜੀਟੇਸ਼ਨ ਐਨੀ ਪੀਸਫੁੱਲ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਦੇਖੀ ਇਹ ਪੂਰੇ ਪੀਸਫੁੱਲ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਬੈਠੇ ਆ ਅਤੇ ਜੇ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਵੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਉੱਥੇ ਕਿਸੇ ਹਿੰਸਾ ਦੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋਵਾਂਗੇ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਰਾ ਵਕੀਲ ਵਰਗ ਉਹਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਖੜ੍ਹਾ ਹੋਊਗਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਇਹ ਗੱਲ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਵਾਰਨਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਪਤਾ ਕਿ ਅੱਜ ਉਹ ਹਾਲਤ ਮੈਂ ਜਦੋਂ 1984 ਤੋਂ ਮਗਰੋਂ ਦੀ ਹਾਲਤ ਦੇਖਦਾ ਉਹ ਦੇਖਦਾ ਉਦੋਂ ਰਾਜੀਵ ਗਾਂਧੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਇੰਨੀ ਤਕੜੀ ਸਰਕਾਰ ਔਰ ਉਦੋਂ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਕੇਸ ਲੜ ਰਿਹਾ ਸੀ ਇਹ ਸੱਜਣ ਟਾਈਟਰ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਅਤੇ ਰਾਜੀਵ ਗਾਂਧੀ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਉਦੋਂ ਦੀ ਜੋ ਹਾਲਤ ਸੀ ਉਦੋਂ ਮੈਂ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ ਉਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇਹ ਸਿਵਲ ਸੁਸਾਇਟੀ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਲੈ ਕੇ ਕੇਸ ਲੜਦੇ ਸੀ ਉਦੋਂ ਜਸਟਿਸ ਤਾਰਕੁੰਡੇ ਜਸਟਿਸ ਸਿਕਰੀ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਵਰਗੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲਿਆਵਾ ਸੀ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਜਿਵੇਂ ਸਰਕਾਰ ਕੋਈ ਸ਼ਰਾਰਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਸੀ ਉਹ ਕਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸਕਦੀ ਨਹੀਂ ਮਤਲਬ ਕਿ ਇਹ ਅਲਾਓ ਕਰਦੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਕੇਸ ਕਰਨਾ ਉਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਦਬਦਬੇ ਦੇ ਕਰਕੇ ਸਰਕਾਰ ਉਦੋਂ ਬਲਕਿ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਉਗਰਵਾਦੀ ਫੜ ਕੇ ਅੰਦਰ ਉਹ ਜਸਵੰਤ ਸਿੰਘ ਖਾਲੜਾ ਵਾਲਾ ਹਾਲ ਮੇਰਾ ਕਰਦਾ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹ ਕੁਛ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਸਕੀ ਅੱਜ ਇਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਸੀ ਕਿ ਜੇ ਸਰਕਾਰ ਕੋਈ ਇਹੀ ਜੀ ਸ਼ਰਾਰਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਆ ਤਾਂ ਵਕੀਲ ਵਰਗਾਂ ਵੱਲੋਂ ਵਕੀਲ ਐਡੇ ਵੱਡੇ ਵਕੀਲ ਵਰਗ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਸੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਖੜ੍ਹੇ ਹਾਂ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹੀ ਜੀ ਜ਼ੁਰਤ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਇਸ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦੇਵਾਂਗੇ ਅੱਜ ਉਹ ਸੁਨੇਹਾ ਉਹ ਬਾਰ ਕੌਂਸਲ ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਨੇ ਅਤੇ ਜੋ ਕੋਆਰਡੀਨੇਸ਼ਨ ਕਮੇਟੀ ਸਾਰੀਆਂ ਦਿੱਲੀ ਦੀਆਂ ਬਾਰ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ ਜੋ ਸਾਰੇ ਵਕੀਲਾਂ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋਆਰਡੀਨੇਸ਼ਨ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਸੰਜੀਵ ਨਸੈਰ ਨੇ ਅੱਜ ਬੜੇ ਸਾਫ਼ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ 'ਚ ਸਿੱਧਿਆਂ 'ਚ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਜੋ ਪੀਸਫੁੱਲ ਐਜੀਟੇਸ਼ਨ ਆ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਵਕੀਲ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਖੜ੍ਹੇ ਆ ਅਤੇ ਨਾਲੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਰਾਰਤ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦੇਵਾਂਗੇ ਉਹ ਅੱਛਾ ਤੀਜੀ ਗੱਲ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੋ ਇਹ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ ਮੰਗ ਕਰੋ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਇਹ ਤਿੰਨੋਂ ਬਿੱਲ ਵਾਪਸ ਲਏ ਅੱਜ ਫਿਰ ਚੇਅਰਮੈਨ ਬਾਰ ਕੌਂਸਲ ਨੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨੂੰ ਚਿੱਠੀ ਲਿਖੀ ਆ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨੂੰ ਚਿੱਠੀ ਇਹ ਲਿਖ ਕੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਜੋ ਅਸੀਂ ਐਗਜ਼ਾਮਨ ਕੀਤੇ ਆ ਇਹ ਤਿੰਨੋਂ ਬਿੱਲ ਜੋ ਨੇ ਇਹ ਨਾ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਹੱਕ 'ਚ ਆ ਨਾ ਵਕੀਲਾਂ ਦੇ ਹੱਕ ਵਿੱਚ ਆ
उन्होंने कहा जी तुसी कह रहे हो असीं गलबात कर रहे हैं, हाँ गलबात जरूर करो पर बिलां नूं वापस लैके उदों मगरों कहे जे बिल तुसी बनाउणे आ, किवें किसानां नूं पहलां तुसी उन्हां नूं कन्विंस करो कि आह बिल तुहाडे हक विच आ, इस तरह का बिल बनाउणा, उन्हां नूं पुछ के बिल बनाया जाए, तो इस तरह करके जिहड़ी उह कहिंदे अपनी अड़ी ते अपनी ईगो दे विच ना बैठो ते इन्हां नूं बिलां नूं तुरंत वापस लाओ। अज उह कॉल उन्हां ने दित्ती आ ते प्रधानमंत्री नूं अज चिट्ठी भी लिखी है। तो जिहड़ा देखो ये चार दिन पहला जदों खट्टर ने बयान दिता सी कि जी ये तो खालिस्तानी आ, ये तो कांग्रेस दे ने भेजे हुए आ, तो उदों मैं एकदम फटाफट जल्दी जल्दी उस दिन सोमवार को एतवार को शनिचरवार रात को उसका बयान आया सी, एतवार को सवेरे अखबारों में ते टीवी में आया, एतवार को मैं जल्दी जल्दी दो तीन घंटे ही अरेंज किया तो सुप्रीम कोर्ट के वकील इकट्ठे किए तो नाले ये कहा कि असी किसानों के नाल हाँ, ये बिल्कुल गलत गल आ, ना वो कोई उग्रवादी ने, ना कोई खालिस्तानी ने, ना ही कोई कांग्रेस के एजेंट ने, वो आम किसान उन्हें नाल। अज भी इस तरह करके वो अज उस दिन भी राजीव खोसला आए थे बार कौंसल के मैंबर, अज भी उस तरह करके ये जो मीटिंग हुई आ, मीटिंग दे विच बड़ा साफ सुनेहा अज सरकार नूं दे दिता कि जो दिल्ली का वकील वर्गा वो किसानों के नाल खड़ा। तो अज उन्होंने ये भी फैसला किया कि सैटरडे नूं सवेरे बल्कि शनिवार नूं सवेरे भी वो उत्थे जाणगे, काले कोट पाके वो उत्थे जाणगे इन्हां दे किसानों के धरने ते, ते उत्थे जाके उन्हां नूं विश्वास दे के आउणगे कि असीं तुहाडे नाल हां, तुहानूं घबराउण की लोड़ नहीं, तुहानूं डरन की लोड़ नहीं, ते बाकी दसो साडे कोलों की चाहीदा, जो भी तुहानूं होर मदद की लोड़ आ वह भी वकील करन नूं तैयार आ। तो इस तरह करके मैं आए बेनती की मैं इन्हों कोआर्डीनेशन कमेटी को भी यह बेनती करदा कि इस तरह करके ना तुसी जिन्निया भी वर्ग ने लहदा लहदा वपारियों का वर्ग है, चैंबर ऑफ कमर्स है, उन्होंने भी जाके कॉन्टैक्ट करो, सिविल सोसायटी खड़े करो। जो सिविल सोसायटी के हर एक वर्ग को खड़े करांगे उहदे नाल सरकार किसी तरह की बदमाशी नहीं कर सकेगी। तो इस करके बहुत जरूरी है, मैं उन्होंने कहा तुसी दो दो मैंबरां की ड्यूटी ला दो अपने कि वह जाके अलहदा अलहदा वर्गों नूं एक कॉन्टैक्ट कर इस तरीके नाल। ते हुण अज वकील वर्ग खड़ा होया, हुण वकील वर्ग नाल जाओ तुरूगा, तो इस तरह करके वह व्यापारियों नूं कॉन्टैक्ट करो, चैंबर ऑफ कमर्स वालों नूं कॉन्टैक्ट करो, कई लोग अपने अलहदा अलहदा तौर के उत्ते अपने वलों किसानों के हकों विच बोल रहे आ, ते इस उन्हां नूं कॉन्टैक्ट करो जिहड़े उन्हां चों इंपोर्टेंट बंदे ने, जिहड़े अपने अपने जो प्रोफेशन दे लीडर ने, अगे हैड ने, उन्हां नूं कॉन्टैक्ट करके उन्हां नाल संपर्क करके उन्हां नूं अगे करो। देखो अज जदों ये मैं उन्हां नूं कहा कि जी मैं कोआर्डीनेशन कमेटी के मैंबर साहब आ रहे हैं तो तुसीं मीटिंग करो, उन्होंने उस टाइम मीटिंग बुला ली। तो मीटिंग बुला के अज पहला उन्हां दा विचार सी सिर्फ चर्चा करन दा, पर जदों उत्थे सब ने डिस्कस किया उदू मगरों ये फैसला नाल दी नाल ही कर रहा कि यह चिट्ठी अज ही लिखो, जे असीं उदू बाद सोच विचार करते रहे तो लेट हो जूगी, तो अज ही उहदी चिट्ठी बना के प्रधानमंत्री नूं चिट्ठी ये भेज भी दी, तो उस टाइम के उत्ते अज ये अनाउंसमेंट भी करा दी, मीडिया नूं उत्थे ही बुला के ANI नूं बुला के उन्होंने बाइट भी दे दी सारिया ने। संजीव नसैर जो इन्हां दे कोआर्डीनेशन कमेटी के चेयरमैन ने, उन्होंने कहा मैं खुद किसान हाँ, मैनू पता साढ़े हरियाणे के किसान बच्चे आ, तो किड़े मूँह ना किड़े कही जाने हो कि यह तो पंजाब के किसान आ जाए खालिस्तानी आ जाए ये शरारत करे, बिल्कुल कहें ऐसी ऐसी गल नहीं, असं ये टॉलरेट नहीं करा। तो अज की यह जो डिवेलपमेंट आ मेरे मुताबिक काफ़ी वड्डी आ, तो इस तरह करके जे असी लगे रहे तो साडा ये टीचा दूर नहीं, असी इनू पूरी तरह इनू अपनी सफल होवांगे वाहिगुरू की मेहर के नाल। ते मैं इस तरह करके कहना जिथे जिथे भी तुसी सारे बैठे हो हर एक का अपना अपना रोल आ, हर एक अपने अपने तरीके ने हिस्से पाओ, जिहड़े तुसी इनू मैसेज स्प्रैड कर रहे हो अगे वह भी तुसी हिस्सा पा रहे हो, जिहड़े तुसी बैठे हो अपने दफ्तर में जा जाके गल कर रहे हो उत्थे भी जाके ये गलत फहमियां सरकार दे प्रोपोगंडे नू मीट करो, वो जिहड़े जंगेस्टर ने अमरजीत बैंस ने राज बुट्टर होरां ने और ट्विटर ट्रैक्टर टू ट्विटर बनाया
उन्होंने बहुत वधिया काम किया, उन्हें स्प्रैड करो। हर एक का अपना अपना रोल आ, किसी का छोटा किसी का वड्डा। तो यह बूंद बूंद करके घड़ा बनता, जिहदा एक बूंद का रोल आ वह अपनी एक बूंद विच जरूर पाओ। यह नहीं कि मेरे एक ड्रॉप के नाल की होएगा, एक एक ड्रॉप करके साडा घड़ा भरूगा। अपना अपना रोल, जिन्होंने जिहड़े तुसीं अपने अपने वर्गां दे विच इंपोर्टेंट जिहड़े लीडर ने अपने अपने प्रोफेशन च उन्हां नूं जानदे आ, उन्हां नूं कॉन्टैक्ट करो। जिहड़े तुसीं अपने किसी इंपोर्टेंट जो अलहदा अलहदा सोशल वर्कर आ उन्हां नूं जानदे हो, उन्हां नूं कॉन्टैक्ट करो। तो उन्हां नूं कॉन्टैक्ट करके ये कोशिश करो कि इन्हां दे किसानां दे नाल संपर्क विच लैके आओ, ता कि एक बहुत वड्डी असीं एक तरह की मुहिम खड़ी कर सकी। देखो एक किसानों के अंदोलन चो सिविल सोसायटी अज फिर एक्टिव हो रही है, जिवें अन्ना हजारे मूवमेंट से सिविल सोसायटी एक्टिव हुई सी, अज किसानों के यह जो अंदोलन के राही सिविल सोसायटी फिर एक्टिव हो रही है। तो सारी पूरी सिविल सोसायटी एक्टिव करो, एक गल कल किसानों की नहीं, एक गल सारे देश की है, सारी इंसानियत की है। एक कल किसानों के हकों की गल नहीं है, ये सारे नागरिकों के हकों की गल आ। तो जे असी अज राइट टू प्रोटेस्ट अपना खत्म करवा लिया तो इतने डेमोक्रेसी नहीं बचूगी। तो अज इस चीज़ को सोच के चलिए, जाके सारियां नूं ये गल समझाओ कि पीसफुल बैठे है तो उन्होंने पीसफुल बैठन दो, अपने अपने सिविल सोसायटी एक्टिवेट करो, जो जो आप तिलफुल अपना जो जो हिस्सा पा सकते हैं सारे ये पाइए। बहुत बहुत शुक्रिया, मेहरबानी। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह, नमस्कार, आदाब। हमायत अपनी सॉलिडरिटी जो किसानों के हक में ये जताने के लिए यहाँ पे इकट्ठे हुए हैं। कोविड के टाइम पे ये एक सिंबॉलिक हमारा ये जो प्रोटेस्ट है, तो ये क्योंकि ये राइट टू प्रोटेस्ट हर सिटीजन का हक है और हर सिटीजन को ये लिबर्टी है कि वो अब प्रोटेस्ट कर सके, पीसफुल प्रोटेस्ट कर सके। तो हम ये कॉन्स्टिट्यूशन राइट जो राइट टू प्रोटेस्ट अपहोल्ड करने की फेवर में है, तो इसलिए हम ये किसानों के साथ हम पूरे उनके साथ हैं, इस बात में साथ हैं और सोसाइटी के सभी सेक्शन उनके साथ हैं। और जैसी ये बातें कही जा रही हैं, क्योंकि ये पॉलिटिकल पार्टी ने बेचे हैं, ये किसी ने बेचे हैं, ये बिल्कुल गलत बात है। मेरे अपने गाँव से यहाँ पर किसान आए हैं, मेरे अपने गाँव से आके बैठे हैं, मेरे साथ कई लोग यहाँ से आके बैठे हैं जिनका कोई पॉलिटिकल बिल्कुल कोई पॉलिटिकल उनका एफिलिएशन नहीं है, ना ही वो किसी ग्रुप के साथ हैं, अपने आप आए हैं लोग। तो ये जो आम लोग हैं, आम किसान आके जहाँ पे बैठे हैं, ऐसी बातें कहने की बजाय कि ये किसी के किसी एंगल से बैठे हैं, जो किसी के बकाए हुए बैठे हैं, जो कोई ये एंटी नेशनल है, बिल्कुल ऐसी बातें नहीं कहनी चाहिए। तो आज ये हमारा ये कुछ लॉर जो इकट्ठे हुए हैं, ये हमारे साथ बार काउंसिल दिल्ली बार काउंसिल के मेंबर रजीव खोसला जी जो वकीलों के लीडर हैं, बहुत बड़े लीडर हैं वकीलों के, सिर्फ दिल्ली में नहीं बल्कि सारे देश में, ये भी आज इसलिए आए हैं साथ में कि शो आर सॉलिडरिटी विद द फार्मर। और बड़ी बात ये है, न्याय प्रणाली को खत्म करने की साजिश है। एक किसान जो है दो एकड़ का तीन एकड़ का मालिक होता है, उसको बड़े लोग के हाथ में बेच के बेचने वाली बात हो रही है, क्योंकि उसको जब भी डिस्प्यूट होगा तो डिस्प्यूट कहाँ करेगा, SDM साहब के पास, ADM साहब के पास। और ये 100% बता रहता हूँ, दिल्ली की बताता हूँ बात, आप नहीं पूछ रहे। SDM और ADM जो होते हैं सरकार के कठपुतली होते हैं, पैसा खाते हैं, तो न्याय कहाँ मिलेगा। एक कोर्ट का जो न्याय प्रणाली होती है, कोर्ट का सिस्टम होता है, ये सुप्रीम कोर्ट है, सिविल कोर्ट होती है, सभी चीज़ होती है, फिर हाईकोर्ट होती है, उसको उससे साजिश है कि वो किसान अपने लिए न्याय ना ले पाए, उसका केस कहाँ जाए, एक SDM के पास, ADM के पास। ये ऐसा सिस्टम हुआ ही नहीं आज तक, हम लोग इसके बहुत खिलाफ हैं। बहुत जल्दी बार काउंसिल ऑफ दिल्ली इसमें फैसला करेगी, अगर फैसला हो जाता है तो हमारा एक डिसीजन भी होगा, शायद हो सकता है हमें ऑल इंडिया कॉल दें, सारे वकील इकट्ठे होंगे और इस सरकार का जो गलत बात हो रही है उसकी भर्सना करते हैं और उसको हम इसको हटा रहेंगे। हम सरकार से डरते नहीं हैं। वकील एक ऐसा समाज होता है जो गलत आवाज़ खराब बोलता है, पर हमें बहुत दुख है, बारी बारी से सरकार अपने जाके न्याय प्रणाली सिस्टम को खत्म करने की कोशिश कर रही है। वो चाहते हैं कमिटेड जुडिशरी हो, जुडिशरी उनके हाथ में बस बिकी हो,
हम वो नहीं होने देंगे। तो बहुत जल्दी अब हमारा फैसला होगा, 4 तारीख को हमारी मीटिंग होने वाली है बाग मंसूर दिल्ली की, उसके बाद डिसीजन होंगे और जो डिसीजन बताया जाए। और यहाँ पे ये लॉर्ड जो है वो एक तरह से नहीं है, पंजाब से भी है, यहाँ पे दिल्ली से भी है, बिहार से भी है, ये आंध्रा से भी है, ये बाबूजी आंध्रा से हैं और इनको आंध्रा की भी पोजीशन मालूम है और ये भी हमारे साथ हैं सभी सेक्शन पे अक्रॉस द वर्ल्ड के कंट्री जो रिप्रेजेंटेटिव है लॉर्ड की। बाबू जी बताइए आप। सर ऑल इंडिया का सबसे नीचे है, पार्टी का पार्टी का नहीं है, ऑल ओवर इंडिया गवर्नमेंट का किसानों को मजबूर करने की साजिश कर रही है, हम वो नहीं होने देंगे। सिख धर्म की हर गतिविधि गुरबाणी वास्ते हुने सब्सक्राइब करो गुरबाणी अखंड बाणी, नोटिफिकेशन वास्ते बैल नो रिंग करो।